ईडी और एसआईटी भी सिर्फ तस्करी केस में एक्शन ले रही है। शुभम जायसवाल को ईडी ने नोटिस भेज दिया है, तो वहीं एसआईटी ने तस्करी केस में संदिग्ध फर्मों को हिसाब किताब के साथ पेश होने का नोटिस भेजा है। जहरीले कफ सिरप केस में एक तरफ ईडी तो दूसरी तरफ एसआईटी का एक्शन जारी है। अब मास्टरमाइंड शुभम जायसवाल पर ईडी ने शिकंजा कसना शुरू कर दिया है। फरार चल रहे शुभम को ईडी ने तलब किया है। कुछ दिन पहले ही शुभम जायसवाल ने पूरे मामले में खुद को बेकसूर बताया था। एक वीडियो जारी कर सारे आरोपों को निराधार बताया था। ऐसी दवाएं जिनसे बच्चों की मौत हुई है, तो जी मैं आप सभी को ये बताना चाहता हूँ कि ये सारी बातें झूठ हैं। एक तरफ शुभम पर कार्रवाई की ईडी तैयारी कर रही है, तो वहीं सोनभद्र में एसआईटी ने शैली ट्रेडर्स पर शिकंजा कस दिया है। रॉबर्ट्सगंज थाने में दर्ज नशीली कफ सिरप तस्करी केस की कड़ियां जोड़ने में एसआईटी लग गई है। एसआईटी ने फर्म के चार्टेड अकाउंटेंट विष्णु अग्रवाल को नोटिस दिया है। 10 दिसंबर तक सारे बैंक स्टेटमेंट, लेजर, जीएसटी जमा करने का आदेश दिया गया है। 2 साल में हुए सभी बड़े लेन देन का पूरा हिसाब किताब देने को कहा गया है। एसआईटी की जांच में सामने आया कि अवैध कारोबार में कई फर्म लिंक हैं। मां कृपा मेडिकल स्टोर, शिविक्षा फर्म को नोटिस भेजा गया है। दिलीप मेडिकल एजेंसी और आयुष एंटरप्राइजेस भदोई को भी नोटिस भेजा गया है। राजेंद्र एंड सन्स ड्रग एजेंसी भदोई को भी नोटिस मिला है। इन सभी फर्मों को साक्ष्यों के साथ एसआईटी के सामने पेश होने को कहा गया है। सिर्फ 2 सालों में करीब 425 करोड़ रुपए का संदिग्ध लेन देन शैली ट्रेडर्स के खातों से हुआ है। करोड़ों के ट्रांजैक्शन साफ इशारा कर रहे हैं कि कफ सिरप की तस्करी का नेटवर्क बड़े पैमाने पर दूसरे राज्यों तक फैला हुआ था। इसी आधार पर एसआईटी ने अब तक करीब 30 बैंक खातों को फ्रीज किया है। इन खातों से करीब 60 लाख रुपए की राशि भी फ्रीज कराई जा चुकी है। एसआईटी की पड़ताल जारी है। ऐसी संभावना है कि आने वाले दिनों में कुछ बड़े नाम भी सामने आ सकते हैं। सोनभद्र से अरविंद दुबे के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, जी मीडिया।